यह ब्रह्मांड बहुत ही रहस्यमयी है। सृष्टिकर्ता ने उपहार स्वरूप इसे अपने ही द्वारा बनाए हुए जीव जंतुओं को सौंप दिया। अब ये जवाबदेही जीव जंतुओं की बनती है कि इस उपहार का सदुपयोग करे या दुरुपयोग। मनुष्य का जीवन शुरू से ही संघर्षमय और तार्किक रहा है। मनुष्य क्या सही है, क्या गलत है, इसके द्वंद्व से मुक्त नहीं हो पाता है, इन्हीं सवालों में उलझा रहता है। नई दिल्ली में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में ग्लोबल फाउंडेशन और पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री कर्ण सिंह जी के द्वारा एक पुस्तक गृहस्थ योगी का विमोचन किया गया, जिसके लेखक हैं अवकाश प्राप्त कमिश्नर श्री संजय शरण जी। यह किताब जीवन के कई समस्याओं, विवादों, जिज्ञासाओं का एक प्रामाणिक उत्तर है। इस अवसर पर देश के विभिन्न क्षेत्र के लोग मौजूद थे। फिल्म जगत से अंजनी कुमार, एमसी गुप्ता, रिटायर्ड आईएएस और पूर्व केंद्रीय मंत्री अल्फोंस साहब, रिटायर्ड आईएएस श्री अजीत शरण जी, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक स्वर्गीय विंदेश्वर पाठक जी के सुपुत्र कुमार दिलीप जी, प्रख्यात राजेश मेहता जी, ऋषि मेहता जी, डॉक्टर नंद कुमार आईएएस, श्रीश जी, अभियंत गुप्ता जी और डॉक्टर पी के गुप्ता जी आदि सब मौजूद थे। आई एम वन हु बिलीव्स दैट नो डाउट इंडिविजुअल हेल्थ इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट इंडिविजुअल हेल्थ बिकम्स मीनिंगलेस अनलेस पब्लिक हेल्थ इज आल्सो टेकन केयर ऑफ। वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया एंड फॉर द सेम रिप्लाई द मोस्ट पर्टिनेंट क्वेश्चंस इमर्जेस, नेक्स्ट क्वेश्चन इमर्जेस, अगेन रिप्लाइज, अगेन फ्रॉम द रिप्लाई मोस्ट पर्टिनेंट क्वेश्चन इमर्जेस, मोस्ट पर्टिनेंट, आई एम नॉट डूइंग द पर्टिनेंट question emerges, again it replies. This is meditation, need for yoga, what is yoga, why we are here, why we were created by divine, what is his expectation from us, discusses about law of karma, and also clarifies certain things by which we are misunderstood, like polytheism in our society, you know, idolatry in our society. There are many schools which are teaching yoga, but they are not competent about that. So touchstones are given in this book. Like if the yoga is there, yoga means I am talking of meditative yoga. I am not talking of pranayama as such. What Patanjali says, Patanjali gave eightfold path and one of them is yoga, dhyan, dharana and all those things he said about. So in that case, what is yoga? If somebody comes and teaches you, say, and you get inclined to go and accept him and you feel that you're done. And then for you have lost almost all your time, all your life, all the questions which are concerning us. So once this book becomes more popular, I'm not doing it for, you know, self-aggrandizement, not for self-publicity. I want that there should be peace, amity, brotherhood and correctness in the world, sanity and sobriety in the world. People should be sober and there should be, you know, world is basically one family. Sir, you know, sir, if I can say that, if you permit me, and you think that what he is saying, that a time will come when international parties will get, and there would not be a third world war also. So all these things are there, and if this book is becomes popular, I hope it is translated in different languages, it will lead to peace and unity and sobriety in the world. The answer emanates the most valid question against that question. It goes for 10, 12 questions from started one, and it goes for 10, 12, 15 also, if you read that. Sir has read that, he has read that. So that is what I have done, made the first. So I available for any clarification. Yes, if it is there, I'll be giving free of charge, that is there, worldwide. So with these words, sir, I will stop. And thanks a lot to Gupta sir for having given me a chance to speak to this august audience. मोटे अनाज पहले के खान पान में बहुत ज्यादा थे, अब फिर से उसको फिर से आ रहे, कुछ और अच्छा हो रहा है सर। मोदी लगता है मोटे अनाज को पसंद करते हैं, ये सब आ गए हैं ना। इससे क्या है मूल उद्देश्य है कि जितनी भ्रांतियां हैं, जितने कन्फ्यूजन्स हैं, जिसे मानव समाज ग्रसित है और जिसका वो जवाब चाहता है, और साथ साथ जो लोग उनको गुमराह करते हैं उसके बारे में उनको गाइडेंस दिया जाए, ताकि वो सही रहे, उसके जीवन सही तरीके से गुजरे और विश्व शांति का काम हो। और हर करीब करीब जितने सवाल है जिससे आदमी ग्रसित होता है,
जो जीवन में है कि योग क्या है, गुरु की क्या जरूरत है, गुरु कैसा होना चाहिए, इसकी प्रेरणा कैसे मिली? उसने देखा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो छद्म गुरु है या नकली गुरु है, ये हमारे सोसाइटी में लोग गुमराह कर रहे हैं। तो मुझे ये लगा कि इसके बारे में एक स्पष्टीकरण समाज को दिया जाए कि अगर गुरु गुरु की क्या, गुरु कौन है, गुरु की क्या हो सकता है, और साथ साथ अगर आपके पास गुरु है तो उसको आप उसको इस तरह से जांच लीजिए कि वो सही है अथवा सही नहीं है। ये पुस्तक कहाँ पर उपलब्ध है, किस प्रकाशन से है, अगर कोई लेना चाहे हमारे दर्शक? ये पुस्तक अमेजन पर उपलब्ध है, अमेजन पर, अमेजन इंडिया पर आप ले सकते हैं किताब, वहाँ उपलब्ध करा दिया गया। क्या मूल्य रखा गया है? इसका मूल्य ऐसे तो MRP इसका 500 रुपये है, लेकिन 399 रुपये पर भी वहाँ भी अमेजन वाले उसको दे रहे हैं। सर, आप चीफ कमिश्नर थे तो साहित्य में रुचि कैसे आई? देखिए, आदमी का एक दिमाग होता है, सोचने का दिमाग, क्योंकि जिंदगी का ये उद्देश्य नहीं है कि हम नौकरी करें और खाए पिए और अपने परिवार को चला दें। एक लार्जर पर्पस ऑफ लाइफ होना चाहिए, हर आदमी का है, लार्जर पर्पस ऑफ लाइफ को समझना चाहिए। लार्जर पर्पस ऑफ लाइफ है, हमने समाज में या सोसाइटी में क्या कंट्रीब्यूट किया। मुझे जब ये स्पष्टीकरण सारे बातों का पता चला तो मुझे ये लगा कि अगर मैं ये स्पष्टीकरण अगर समाज से मैं साझा नहीं करूँगा तो मेरे तरफ से ये क्रिमिनल काम होगा अगेंस्ट द सोसाइटी। सोसाइटी जब मैं कहता हूँ तो मैं इंडिया नहीं बात करता हूँ, मैं ग्लोबल सोसाइटी की बात करता हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि नहीं, इसकी जब मुझे कुछ चीज़ें पता है उसको साझा कर देना चाहिए, लोगों को बता देना चाहिए कैसे किया जाए। तो मुझे लगा कि किस तरीके की किताब लिखी किया जाए। इस किताब में ऐसा क्या आप मानते हैं जो यूनिक से? देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसके आंसर जितने हैं वो ऑथेंटिक है। ऑथेंटिक का मतलब ये है कि इटर्नली वैलिड है, जो हमेशा माने रहेगा, और आज से 10,000 साल के बाद भी वैलिड रहेगा। साल के बाद भी मेरे से पूछेगा तो आप देखिएगा कि इतना साइंटिफिकली एनालाइज्ड है कि मेरा जवाब वही रहेगा।